अरे ये क्या, ओए, ये तो पटरी क्या? पर घूम रहा ये है। तो ट्रेन की पटरियां हैं यार, ये इन्होंने ऐसी रख रखी हैं। एक काम करता हूँ, ये पटरियां उठा के घर ले जाता हूँ, फिर इनको बेच दूंगा, फुल अमीर हो जाऊंगा। बस हवा निकल गई। ओए, ये क्या है? ये रेलवे ट्रैक्स के बीच में घर किसने बना दिया? मेरे को लग रहा है यहाँ पे ना अपने इंडिया के रेलवे मिनिस्टर रहते हैं। एक काम करता हूँ, इनके घर चला जाता हूँ, रेलवे मिनिस्टर के साथ सेल्फी लेके फेसबुक पे डाल दूंगा, फुल वायरल हो जाऊंगा। अच्छा। और एक सेकंड, मेरे को तो रेलवे मिनिस्टर का नाम ही नहीं पता। गाइस, अगर आप लोगों को पता है तो नीचे कमेंट करके बताओ।